subscribe and hit the bell icon to never miss an update from E-Times TV. Karan Kundra, I mean, I don't have a word, but Karan Kundra is like childlike. वो ऐसे छोटे से हैं, मतलब he's like एक बहुत ही cute, you know, like a little baby वाली vibe है उनकी. He's too adorable. So I would say Karan Kundra is childlike. Teja, bubbly, hoity-toity. You know, hoity-toity is that word about जो ऐसे बहुत prim and proper रहती है, but I love her. I mean, I like that about her. Nishant, because he likes to talk about potty a lot, so I would call him Haggu. Pratik, I don't know how to say that in a word. जो ऐसे फास्ट बात करता है ना बहुत, वो मेरे को वर्ड नहीं आ रहा उसके लिए. उमर शेर, एंटरटेनर. देबोलिना तो इज लाइक tigress, like always angry. The girl who has a lot of opinions. Opinionated. Man with wrong words. वही ना, man with wrong words. I don't know उनके intentions क्या थे, मैंने वो episode नहीं देखा, but definitely उनके शब्द और उनकी हरकतें थोड़ी गलत है. If I've said something like this and he actually, if he meant it, बहुत गलत बात है. मैंने बहुत दिनों से एपिसोड्स नहीं देखे, मुझे नहीं पता कि क्यों लड़ रहे हैं ये दोनों. आई मीन, दे आर फ्रेंड्स. आई बिलीव कि ठीक हो जाएगा सारा कुछ वापस. ऑनेस्टली मैंने हर इंटरव्यूज़ में कहा है ये कि मेरा एक्चुअली फोकस दूसरे कंटेस्टेंट्स पे कंटेस्टेंट्स एज इन आई लाइक देम इंडिविजुअली, पर उनके रिलेशनशिप में क्या हो रहा है वो मेरे लिए इतना इंटरेस्टिंग है नहीं. लाइक आई एम मोर इंटरेस्टेड इन वॉट इज हैपनिंग बिटवीन तेजस्वी एंड करण एंड उमर एंड तेजस्वी और दीज थ्री पीपल और उनके रिलेशंस दूसरों के साथ. तो माई फोकस इज़ लिटिल वेरी क्लियर. तो मुझे नहीं एक्चुअली पता कि क्या हो रहा है रश्मि एंड देवो के बीच. एंड नो प्रॉब्लम, उनको फेक लग रही है, कोई बात नहीं, ये उनका ओपिनियन है, उनका नज़रिया है. बट एज फार एज आई नो देम एज इंडिविजुअल्स, वो बहुत ही रियल लोग हैं. एंड आई डोंट थिंक दे नीड, दे ऑलरेडी, फर्स्टली दे ऑलरेडी वेरी फेमस. उनको कोई ज़रूरत नहीं है ये सब एक गेम शो में दिखने के लिए. सो एज फार एज आई नो एवरीथिंग, इट्स वेरी रियल एंड आई लव इट. आई एग्री कि चीज़ें ठहर सी गई थी शो में, बट I mean, I do not want to say anything anti Bigg Boss, but definitely they've brought masala. No doubt in that कि जो भी wild entries आई हैं उन्होंने बहुत सी चीज़ें क्लियर कर दी है कि अब सबकी आवाज़ है, सबकी ओपिनियंस है. तो वो चीज़ें जो मिसिंग थी शो में वो एक्चुअली वो लोग ने कर दिखाया है, चारों के चारों पांचों वाइल्ड कार्ड्स एंट्रीज ने. बट still the TRP is the same, so I don't know what much to say on this now. मैं अनजाने में तो नहीं की थी उन्होंने, क्योंकि उन्होंने जो की थी वो सोच समझ कर ही चीज़ें की थी. बट डेफिनेटली प्रतीक ऐसे इंसान नहीं है जो किसी भी महिला या किसी भी इंसान के साथ ऐसा कुछ कर सकते हैं. बट ही वॉज टू यू नो एडमेंट ऑन दिस थॉट कि वो जो कर रहे हैं वो गेम के POV करेक्ट कर रहे हैं, बिकॉज ही वॉज सो क्लियर उनके तरफ से कि भाई मैं कुछ गलत नहीं कर रहा किसी भी लड़की के साथ जो अंदर शार ले रही है, विच इज़ मी. पर क्या है ना कि कुछ लाइंस होती हैं, कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको कभी भी क्रॉस नहीं करनी चाहिए, नो मैटर व्हाट. उस शार में चाहे लड़की थी लड़का था, उन्हें ये हरकत ही नहीं करनी चाहिए जब कोई शार ले रहा है. तो इट्स नॉट अबाउट कि वो बाहर से ताला तोड़ रहे थे और उसका कुछ फ़र्क नहीं पड़ता. आई मीन ग्रेट, आई एम श्योर आपने किया है, तभी किया है जब आपको पता है कि कुछ हार्म नहीं होगा, बट आपको वो चीज़ नहीं करनी चाहिए. थोड़ा सा वो फील हुआ, लेकिन थोड़ा ये भी फील हुआ दैट मेरे काफ़ी ओपिनियंस थे, मेरा खुद का माइंड प्रोसेस था, बट मैं उसे आगे नहीं रखती थी ये सोच के कि छोड़ जाने दे, दिस विल हर्ट दिस पर्सन, इससे इसको बुरा लग जाएगा. तो ये सब चीज़ों में ही ना मैं रह गई और मैंने एक्चुअली अपना दिमाग या अपने जो थॉट्स थे वो बाहर नहीं रखे, जो मैं असल ज़िंदगी में बहुत यूँ कर देती हूँ.
लाइक आई एम अ वेरी शॉर्ट टेम्पर्ड दैट वे एंड आई एम अ वेरी तू तड़ाक वाली लड़की, लेकिन समहाउ इनसाइड द हाउस आई जस्ट वेंट बैक इन माई शेल जहाँ पे मैं ओपन अप ही नहीं हो पाई. तो आई डोंट नो वेदर बिग बॉस वॉज अ रॉन्ग प्लेटफॉर्म और आई कुडंट बी कम्प्लीटली माई सेल्फ इन द शो. आई डोंट नो, मे बी आई वॉज टू यंग, आई वुड से. मे बी शायद 3-4 साल बाद जाती, थोड़ा लाइफ का और एक्सपीरियंस लेती, तो शायद एक बेटर कंटेस्टेंट भी बन पाती. मैं नहीं पता मुझे टॉप 5 में किसको देखना चाहती हूँ या देखती हूँ, बट टॉप 3 में मैं डेफिनेटली उमा, तेजस्वी और करण को देखती हूँ.